अगर बाइक्स में एक्स्ट्रा साउंड आता है, अगर बाइक की आवाज़ गंदी टाइप, गाड़ी ज़्यादा अगर आवाज़ करने लग जाए तो उसका एक प्रॉब्लम की वजह से होता है, वो आपका टाइमिंग चैन ढीला हो जाता है, तब होता है। तो आज की इस वीडियो में हम टाइमिंग चैन के बारे में आपको बताते हैं, कैसे सेट किया जाता है, कहाँ पे रहता है टाइमिंग चैन। तो हमारे मिस्त्री साहब इसको खोल रहे हैं, फिर बताते हैं आगे। ज़्यादा कुछ बताना चाहोगे उसके बारे में? ठीक, आगे बनते हैं वीडियो पे। ये देखिए साइड बोल्ट खोल दिए अपन। ये रहा अपना टाइमिंग चैन। चैन यहाँ से मिलाया जाता है, ये ऊपर से बोल्ट में फंसा लेते हैं और इधर से देखो, यहाँ से उसको कसा जा रहा है बोल्ट से पकड़ के। ये वाली नट खोली गई है जिससे वो उसको टाइट करते बने। ठीक, ऊपर का तो मिल गया। अब गाइस इसको नीचे से मिलाया जा रहा है, ऊपर नीचे, क्योंकि इसको दोनों तरफ से मिलाया जाता है। अब ये यहाँ से मिलाया जा रहा है नीचे से, ऊपर से तो मिल गया था, फिर नीचे से मिलाया जा रहा है। टाइमिंग चेन का जो नट खोले थे अपन, उसको वापस से फिटिंग कर देते हैं, क्योंकि टाइमिंग चेन हमारा सेट हो गया, नीचे ऊपर हो गया। और ये साइड के कपलर को इसके लगा दें, ये साइड का इसका कपलर भी फिट हो गया। अब इसको टाइट करते हैं बोल्ट से, और ये इसका बोल्ट टाइट हो रहा है। टाइमिंग चेन के टाइट होने की वजह से गाड़ी का जो साउंड ख़राब आ रहा था, जो एक्स्ट्रा नॉइज़ आ रहा था खचर खचर का, वो नॉइज़ इसके टाइट होते ही वो जो नॉइज़ था वो नॉइज़ सॉल्व हो जाएगा। मतलब आवाज़ पहले जैसा नए की तरह अच्छे से आने लग जाएगा। तो गाड़ियों में चैन में ऑयलिंग किया जाएगा और इसका चैन टाइट किया जाएगा। उसके बाद गाड़ी को नीचे उतारते हैं रैंप से, फिर इसका साउंड सुनाते हैं आपको कि कैसा आ रहा है। अब ये गाइस रैम को अपन नीचे करते हैं, फिर आपको गाड़ी का साउंड सुनाते हैं। गाड़ी का साउंड चेंज हुआ भी कि पहले जैसा था? आई गेस तो पहले का हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए थे, लेकिन इस बारी अब आवाज़ सुनाते हैं। आप आवाज़ से ही समझ जाओगे कि गाड़ी का साउंड कैसा हो गया है। तो गाड़ी को रैंप से पहले नीचे उतारते हैं। ये अपनी स्प्लेंडर प्लस i3s प्योर ब्लैक कलर PLA गाड़ी का आपको साउंड सुनाते हैं कैसा हो गया साउंड। और ये गाड़ी का चाबी ऑन हुआ और ये सेल्फ लगा, और ये आप गाड़ी का साउंड। जैसा कि आप सुन पा रहे हैं, गाड़ी का साउंड पहले से काफ़ी बेहद अच्छा होगा, जैसे नई गाड़ी का आता है। और ये हमारे यादव साहब जो गाड़ी को बाहर निकालते हुए हो गया गाड़ी का काम, और ये गाड़ी चली।